हेलो दोस्तों, खटारा बाइक रिपेयरिंग में आपका स्वागत है। दोस्तों क्या है कि हमारे गैरेज में एक आई हुई है, बिल्कुल खटारा बाइक है। जिस प्रकार से आप लोग कहते हैं खटारा नाम क्यों रखा, क्योंकि मेरे किस्मत में हमेशा खटारा ही होता है, इसलिए हम खटारा बाइक की रिपेयरिंग करने जा रहे हैं। इसमें पूरे बॉडी से लेके इंजन के काम होगा, आपको दिखाते हैं दोस्तों। ये देखो दोस्तों, इसमें मोटर गार्ड तक नहीं है दोस्तों, देख रहे हैं। प्लेटें में जंग लगी हुई है, आगे के कुछ नहीं है। ये देखो दोस्तों, सीट देखो, आप कमेंट करके बताएंगे इस पे बैठ सकते हैं कि नहीं, कितनी अच्छी है। मैं बाद में अच्छी दिखाऊंगा आपको बैठने लायक, मगर आप कृपा करके इस पे कमेंट देंगे कि अच्छी है। ये देखो दोस्तों, ना इसमें बैटरी है, ये चेंची से देखो गली हुई, देख रहे हैं। फुटरेस तक भी तिरछी हुई है, सीधी रहनी चाहिए फुटरेस, ये भी तिरछी है, बिल्कुल चेंचिस गली हुई है। सारा सामान टूटी फूटी है। देखिए इधर भी दिखाता हूँ दोस्तों, देखो इधर भी सारे टूटी फूटी है। बड़ी मुश्किल से मैंने इस सलेंसर को खोला हूँ, बहुत मुश्किल से खोला हूँ। सारे में WD-40 दोस्तों, क्या कि WD-40 जो है ये, इसकी मदद से मैं सारे नट बोल्ट जंग खोला हूँ। ये देखो दोस्तों, इधर के भी सारे जो है ना, ये नट बोल्ट हम खोले। ये देखो दोस्तों, बिल्कुल जंग लगा हुआ है ना, ये बिल्कुल गला बचा हुआ। देखिए आप कि अभी तक मैं इतना टंकी हटा दिया हूँ, सीट हटा दिया हूँ, तो कैमरे पकड़ने वाले नहीं हैं, इसलिए जो है ना हम अपने अकेले से हटाता हूँ, फिर आपको दिखा रहा हूँ। देखिए सर, एक पूरा टूटा फूटा है। देखिए रस्सी तक से हैंडल बांधा हुआ है, इसमें मीटर नहीं है। देखिए ये मैं इंजन उतारने जा रहा हूँ। ये देखिए इंजन खोला हूँ, थोड़ी सी जैसे ऐसे खोल के उतार के हम आपको दिखाएंगे। ये देखिए दोस्तों, ये भी जो है बिल्कुल बैक लाइट नहीं है इसमें। ठीक है दोस्तों, हमने इंजन के नट को थोड़ा सा खोली है, एक एक करके हम उतारेंगे इंजन, आपको दिखाएंगे। ये इंजन हम उतार लिए हैं, ये पूरे इंजन के काम है। अब इसकी जो है दोस्तों, ये गियर लीवर जो है, ये गियर लीवर जो देख रहे हैं, ये वेल्डिंग किया हुआ है, इसको हटाएंगे हम बढ़िया से। अब ये जो है कि सारे इंजन खोलते हैं, फिर बनाएंगे हम आपको, देख रहे हैं। दोस्तों क्या है कि ज़्यादा महंगी नहीं होती है गियर लीवर, ये 200-250 रुपये की होती है जेनमैन। ताकि क्या है कि इसमें वेल्डिंग करवा दिए कस्टमर, चाहे जो भी लोग करवा दिया हो, या मैकेनिक किया हो, या किसी ग्राहक ने करवा लिया हो अपने सस्ते के चक्कर में, मगर ये जो कि घिसने में बड़ी मुश्किल हो रही है दोस्तों। ले लेना। दोस्तों क्या है कि ग्लेंडर चलाना वैसे गैरेज में सही नहीं होता है, बाय दफे पेट्रोल इधर उधर हो तो आग लग सकती है, मगर मैं बहुत सावधानी से कर रहा हूँ, है ना, बिल्कुल सावधानी से कर रहा हूँ कि ताकि आग के डर होती है थोड़ी सी कि आग न लग जाए, इसलिए मैं सावधानी से कर रहा हूँ। ये इंजन हम पूरे खोल लिए हैं, देखो पूरे इंजन खुल गई है ना।
इंजन को फिटिंग करना शुरू कर दिए हैं, सफाई उफाई करके। अब इंजन को जो है ना फिटिंग करना शुरू कर दिए हैं, है ना। जैसे हो जाएंगे वैसे हम आपको दिखाते रहेंगे। देखो दोस्तों, ये इंजन बन के बिल्कुल न्यू तैयार हो गई खटारा बाइक के लिए। ये देखो, अभी ये इसमें हम लगाने जा रहे हैं, लगा के फिर स्टार्ट करके दिखाएंगे। दोस्तों क्या है कि आप देखिए, खटारा बाइक बिल्कुल आपकी शीशा भी लगा दिए, टंकी भी लगा दिए, सीट भी लगा दिए, साइलेंसर नहीं थी साइलेंसर भी लग गई, इंजन भी नई हो गई, कार्बोरेटर भी नई हो गई, कार्बोरेटर भी नई हो गई। आगे से शीशा वगैरह भी होगी, सब चीज। ये देखो, मोटर गार्ड भी लगा दिए, वाइजर भी लगा दिए। कमेंट करके दोस्त बताएंगे कैसी लगी आपको खटारा चैनल और खटारा बाइक।